ओके गाइस, अगर आपके साइकिल में भी ऐसा कुछ करके प्रॉब्लम है, मैं दिखाता हूँ पहले। तो यहाँ पे गियर जो है फर्स्ट गियर पे है एंड सामने वाला गियर भी फर्स्ट गियर पे है। एंड अगर पेडल को मैं घुमाऊँ तो ऐसा करके कुछ साउंड आ रहा है। अब ध्यान से सुनो। तो यहाँ पे नोटिस करने से हमें पता चलता है कि चेन जो है डिरेलर से रब हो रहा है। तो इसी प्रॉब्लम को आज हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो पहली बात तो आपको चाहिए एक स्क्रू ड्राइवर। यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर देखना एंड यहाँ पे नोटिस करना गाइस। ठीक है, यहाँ पे कुछ मार्किंग्स दिया हुआ है। यहाँ पे हाई है ये एंड ये लो है। हाई मतलब कि जो है ये हाई गियर के प्रॉब्लम्स के लिए, लेकिन हमारा प्रॉब्लम जो है लो गियर पे है। तो हमें ये जो स्क्रू है, लो वाला स्क्रू, इसको थोड़ा लूज करना पड़ेगा। एंड आप चेकआउट करना, डीलर जो है धीरे धीरे उस साइड पे जा रहा है एंड चेन से उसका जो रबिंग है वो ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गया। अब अगर मैं इसको घुमाता हूँ तो यहाँ पे सुन सकते हो कोई नॉइस आपको नहीं सुनाई दे रहा होगा। तो ऐसे करके आप इजीली इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। ओके।